पे निरीक्षण पहुँचे, किस तरह से उनका कार्यक्रम रहेगा और किस तरह से अभी आज आपने दिया है कार्यक्रम को? पूरा संभाग का दौरा हो रहा है। आज कोरिया में है, कल बलरामपुर है, 13 को सरगुजा में है, 14 को सूरजपुर में है। तो हम आए थे तो एक धान खरीदी केंद्र का भी निरीक्षण किया और अंबिकापुर के जहाँ सभा होना है सभा स्थल का वहाँ देखा है। अभी सूरजपुर देख रहे हैं तैयारी को, इसका कोरिया जा रहा है। तो सूरजपुर में कोई खास तोहफा रहेगा कैसे इसके लिए? उनका आना ही खास है और किसानों में जिस प्रकार से उत्साह है धान खरीदी को लेकर के, उनको जो एक बड़ा योजना बना करके जो फायदा पहुंचाया जा रहा है, किसान उनको उपज का सही दाम मिल रहा है, किसानों को बहुत हर्ष है, खुशी है और जगह जगह उनका स्वागत हो रहा है, अभिनंदन हो रहा है। सूरजपुर में आ रहे हैं, यहाँ भी सभी लोगों से मिलेंगे। यहाँ रात्रि विश्राम करने का कार्यक्रम हर जिले में एक दिन रुक रहे हैं। यहाँ 14 को है।